तो भाई जब भी अपन आलू की सब्जी या स्नैक्स वगैरह बनाते हैं ना, तो उसके छिलके को ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं। क्या आपने कभी आलू के छिलके के स्नैक्स ट्राई किए हैं? तो आज अपन बनाएंगे आलू के छिलके से बहुत ही स्वादिष्ट स्नैक्स। तो उसके लिए सबसे पहले अपन आलू को अच्छे से धोकर उसका छिलका उतार लेंगे। फिर अपन छिलके को पतले पतले पार्ट्स में कट करके और उसे अच्छे से फिर से वॉश कर लेंगे। फिर उसका जो पानी है उसे किसी भी कपड़े की सहायता से सोख लेंगे। फिर अपन कढ़ाई के अंदर लेंगे तेल और गरम तेल के अंदर इसे कुरकुरा होने तक फ्राई कर लेंगे। फिर अपन इसके अंदर ऐड करेंगे चाट मसाला और काला नमक। तो ये अपने कुरकुरे और चटपटे स्नैक्स बनकर तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और इसे ट्राई ज़रूर करना।